स्टोरी जैम में आपका स्वागत है। मैं यानी आरती आपको हर हफ्ते सुनाती हूँ कहानियाँ, कुछ नई, कुछ पुरानी, कुछ जानी, कुछ अनजानी। अगर ये पॉडकास्ट आपको पसंद है तो आप जहाँ भी सुन रहे हैं, स्पॉटिफाई, अमेज़ॉन म्यूज़िक, गाना, एप्पल पॉडकास्ट, वहाँ सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि हर हफ्ते जब मैं नया एपिसोड बनाऊँ आपको इत्तिला मिल जाए। अगर आप स्टोरी जैम यूट्यूब पर सुनते हैं तो सब्सक्राइब के साथ साथ बने बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। रोजमर्रा के जीवन में कविता पढ़ने का सुख कुछ ऐसा है जैसे झुलसती गर्मी पर सावन की फुहार पड़ जाए। खुद पढ़ने और आपको सुनाने के मकसद से कुछ कविताएं ढूंढ रही थी कि कुछ ऐसा मिला जिसकी आशा नहीं थी। अंग्रेजी का एक सुंदर शब्द याद आया, सेरेंडिपिटी। अकस्मात किसी बेहद खूबसूरत चीज का मिल जाना। राष्ट्रकवि रामधारी सिंह दिनकर की पुस्तक सीपी और शंख, जिसमें उन्होंने विश्व प्रसिद्ध कवियों की रचनाओं का हिंदी अनुवाद किया है। D.H. लॉरेंस, एजरा पाउंड, नीत्शे, रिल्के, लॉर्का, वॉल्टर सैवेज लैंडर, कैथलीन रेन, वेन ये डुओ, दुनिया के कोने कोने से चुनी ये श्रेष्ठ कविताएं अपने आप में उत्कृष्ट थीं। दिनकर जी ने उनको अनुदित करते हुए अपना बना लिया और निखार दिया। इसके बाद दिनकर जी ने एक और कविता संग्रह पाठकों को दिया, आत्मा की आंखें, जिसमें उन्होंने सिर्फ D.H. लॉरेंस की कविताओं का अनुवाद किया। आइए आज सुनते हैं इन संग्रहों में से कुछ छोटी रचनाएं। पहले अंग्रेजी में सुनाती हूं, फिर हिंदी में, ताकि आप मूल रचना और अनुवाद दोनों का आनंद उठा पाएं। Uprooted by D.H. Lawrence. People who complain of loneliness must have lost something, lost some living connection with the cosmos out of themselves, lost their life flow, like a plant whose roots are cut, and they are crying like plants whose roots are cut. But the presence of other people will not give them new rooted connection, it will only make them forget. The thing to do is in solitude, slowly and painfully, put forth new roots into the unknown and take root by oneself. अनुवाद। उखड़े हुए लोग। अकेलेपन से जो लोग दुखी हैं, वृत्तियां उनकी निश्चय ही बहिर्मुखी हैं। सृष्टि से बांधने वाला तार उनका टूट गया है। असली आनंद का आधार छूट गया है। उद्गम से छूटी हुई नदियों में ज्वार कहाँ, जड़ कटे पौधों में जीवन की धार कहाँ। तब भी जड़ कटे पौधों के ही समान रोते हैं ये उखड़े हुए लोग बेचारे। जीना चाहते हैं भीड़ भब्बड़ के सहारे। भीड़ मगर टूटा हुआ तार और तोड़ती है, कटे हुए पौधों की जड़ नहीं जोड़ती है। बाहरी तरंगों पर जितना ही फूलते हैं, हम अपने को उतना ही और भूलते हैं। जड़ जमाना चाहते हो तो एकांत में जाओ, अगम अज्ञात में अपनी सौरें फैलाओ। अकेलापन है राह अपने आप को पाने की। जहां से तुम निकल चुके हो उस घर में वापस जाने की। Perhaps by Wen Yi Duo. Perhaps you have wept and can weep no more. Perhaps you ought to sleep a bit. Then don't let the night hawk cough, the frogs croak, or the bats fly. Don't let the sunlight open the curtain onto your eyes. Don't let a cool breeze brush your eyebrows. No one will be able to startle you awake. I will open an umbrella of dark pines to shelter your sleep. Perhaps you hear earthworms digging in the mud, or listen to the root hairs of small grasses sucking up water. Perhaps this music you are listening to is lovelier than the swearing and cursing noises of men. Then close your eyelids and shut them tight. I will let you sleep.
I will let you sleep. I will cover you lightly, lightly with yellow earth. I will slowly, slowly let the ashes of paper money fly by. शायद तुम शायद रोते रोते थक गए और अब चाह रहे हो कहीं शांति से सो जाना। तब कहता हूं, बत्तखें चीखना बंद करें, सारस रह रह कर मत खांसें, दादुर चिल्लाना छोड़ तटों में मौन रहें, चक्कर काटे मत जतुक और झींगुर ना झाड़ में शोर करें। तुम सो जाओ। रवि की किरणें अब नहीं भेद पलकों के दल आंखों में चुभन जगाएंगी। भौं के केशों को हिला हवाएं नहीं कलेश पहुंचाएंगी। कोई ना जगाएगा तुमको। मैं आज्ञा देता हूं कि शैल देवता यहां चौकसी रखें। तब भी शायद तुम सुना करोगे मंद मंद आहट उन कृमियों की जो मिट्टी के भीतर करती है अपना कामय, और वह रव नीरव धरती का रस पीने वाले पौधों की क्षीण शिराओं का। शायद संगीत सुनोगे तुम कोमल नवीन, जो कहीं मधुर होगा जग के अभिशापों से। इसलिए पलों को मीच बंद कर लो लोचन, तुम सो जाओ, मुझको कोई आपत्ति नहीं। मुट्ठी भर भर पीली सिकता के कण तुम पर छितराऊंगा। प्रार्थना करूंगा, हे कागज वाले रुपयों, तुम मंद मंद ही इस समाधि पर उड़ा करो। You were going by the road by Alberto de la Cerda. You were going by the road and I was going by the path. So easy in your movements and I so slow in my walk. My steps, looking at you, became even more confused. Whether I was with you or not, my senses did not know. I still go by the path. You still go by the road. The path slower and slower, and you farther on the road. अनुवाद। तुम सड़क पर जा रहे थे। तुम सड़क पर जा रहे थे, मैं बगल की विथी पर आए। तुम बहुत थे तेज, मेरी चाल अतिशय मंद थी। और तब मैंने तुम्हें देखा, मगर ये क्या हुआ? पड़ गए मेरे चरण किस व्यूह में? पाश था वह कौन जिसमें पांव मेरे फंस गए? चेतना यह भी नहीं थी जानती मैं तुम्हारे पास हूं या दूर हूं। आज भी है विधि पर मेरे चरण, आज भी तो तुम सड़क पर जा रहे। विधि लेकिन मंदतर है मंद से, तुम निकलते जा रहे लेकिन सुरीले छंद से। आज की कविताएं आपको कैसी लगी जरूर लिखिएगा। मुझसे संपर्क करने के सभी माध्यम इस पॉडकास्ट के डिस्क्रिप्शन में लिखे हैं। अगर ये कविताएं आपको अच्छी लगी तो इन्हें अपने मित्र और परिवार संग जरूर शेयर करें। अगली बार फिर मिलेंगे एक और कहानी, लेख या कविता के साथ। तब तक अलविदा।